हम दोस्तों जय श्री राम, जय बटुकनाथ। आशा करता हूँ आप लोग ठीक ही होंगे। और बटुक केडी फिर से आ गया एक नया वीडियो लेकर। और आज नगर रामपुरा में भव्य शोभा यात्रा 9 वर्ष के उपलक्ष्य में निकल रही है। तो दोस्तों अपना हिंदू वर्ष 9 वर्ष चैत्र की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से प्रारंभ होता है। तो इसी उपलक्ष्य में भव्य शोभा यात्रा निकल रही है। हमारी ये सभी कार्यकर्ता साथ में है, आप लोग देख सकते हैं। और ये शोभा यात्रा नगर रामपुरा के उमरी बस स्टैंड शंकर भगवान की मंदिर से निकल रही है। और दोस्तों सभी लोग इस वीडियो को एंड तक देखें और सब्सक्राइब करें, कमेंट करके जरूर बताएं ये वीडियो कैसा लगा। हिंदू भाई बैठे हुए हैं, ये हमारे चंदन भाई हैं। आपको कैसा लग रहा है आज? बहुत अच्छा लग रहा है आज का कार्यक्रम, यानी कि हिंदू 9 वर्ष के उपलक्ष्य में। और हम हिंदू भाइयों ने आज का दिन चयन किया है। चैत्र की शुक्ल पक्ष की आज तृतीया तिथि है दोस्तों। ये भगवान शंकर का मंदिर है जहाँ हम लोग यहाँ से यात्रा प्रारंभ करेंगे। आप लोग देख सकते हैं, ये विक्की भाई है और ये भगवा झंडा लिए हुए हैं हाथ में। विक्की भाई ये बताइए, कुछ कहना चाहते हैं हमारे दर्शकों से? बहुत ही आनंद आ रहा है भाई। यानी कि अपने जो विक्रम संवत चैत्र की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से ही स्टार्ट होती है। तो 2079 अपनी जय श्री राम। हमारे साथ ये मेंबर साहब और मंडल अध्यक्ष भी हैं, इनसे हम कुछ पूछेंगे। तो मंडल अध्यक्ष जी आप ये बताइए, आप पहले अपना नाम बताइए हमारे तरफ। मेरा नाम प्रमोद कुमार कठेरिया जी है। मैं इस रामपुरा की भारतीय जनता पार्टी की मेन बॉडी के अध्यक्ष हूँ। तो ये बताइए 9 वर्ष अपना आरंभ हुआ है, तो इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं हिंदू भाइयों को? मुझे एक बहुत सौभाग्य की बात है, मुझे बहुत बड़ा एक गर्व मुझे एक हुआ है कि ये हम लोगों को ये जानकारी होने लग गई कि वास्तविक मेरी मतलब नई साल यहीं से प्रारंभ, चैत्र की 9 देवी से प्रारंभ हुई है और हिंदू धर्म के मुताबिक मेरी नई साल यहीं से शुरू हुई है। तो आप लोग देख सकते हैं और समझ सकते हैं, सभी हिंदू भाइयों को ये संदेश है यूट्यूब के जरिए बटुक केडी की तरफ से कि अपने नई साल 2022 ना होकर के 2079 विक्रम संवत स्टार्ट होती है चैत्र की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से। तो दोस्तों ऐसे वीडियो को हमारी वीडियो को। और हमारे साथ जिला कार्य समिति सदस्य श्रीमती माधुरी जी उपस्थित हैं। हम इनसे कुछ प्रश्न करेंगे कि 2078 भी थी, अब 2079 विक्रम संवत प्रारंभ हो गई। हाँ, जो 2079 संवत प्रारंभ हुई है ये हमारे हिंदुओं की है, इसलिए हम लोग मनाते हैं। वो अंग्रेजों की थी, जो जनवरी होती है हैप्पी न्यू ईयर, वो नहीं मनाते, हमारी न्यू ईयर होती है। तो दोस्तों बिल्कुल आप लोग इस वीडियो को देखें, एंड तक देखें। और हमारे साथ जिला कार्य समिति सदस्य जो श्रीमती माधुरी जी है, इन्होंने अपना टाइम इतना दिया, इनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभासद भी है जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नगर रामपुरा भगवान शंकर की कुटिया डोमरी बस स्टैंड कुछ ही क्षणों में शोभा यात्रा भव्य शोभा यात्रा निकाली जाएगी, जिसमें सभी नगरवासी सम्मिलित हो यात्रा को सफल बनाएं। तो ये 2022 हैप्पी न्यू ईयर का दिन नहीं है दोस्तों, ये हिंदू 9 वर्ष का दिन है जो सभी प्रसन्नता के पूर्व नगर रामपुरा में भव्य शोभा यात्रा 2079 विक्रम संवत चैत्र शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि बदल चुकी है। 9 वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। Mixed by DJ Sai, DJ Sai.
दोस्तों, नववर्ष हिंदू नववर्ष के उपलक्ष्य में कितनी सेवा कर रहे हैं ये लोग, देख सकते हैं। ये हिंदू भाई हैं। दोस्तों कैसा लग रहा है ब्रजेश भाई? ये हमारे मित्र हैं दोस्तों। ये कह रहे हैं फाइन, बहुत अच्छा लग रहा है। ये देवा भाई, देखिए दोस्तों यहाँ जलपान हो रहा है।
करके कुटिया पर चलें और वहाँ प्रसाद ग्रहण करें। सभी लोग जितने भी कार्यकर्ता है, हर हर महादेव। अब यहाँ दोस्तों शोभा यात्रा हम लोगों की सफल हुई। अब यहाँ प्रसाद वितरण हो रहा है और सभी लोग प्रसाद ग्रहण करके तभी घर जाएंगे। तो ऐसे हमारे वीडियो को एंड तक देखें। हमारा हिंदू नववर्ष प्रारंभ हो चुका है, तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर ठोक कर जाएं और सब्सक्राइब करें, कमेंट करके जरूर बताएं। ये बटुक केडी ऐसी वीडियो लाता रहेगा। जय श्री राम, जय बटुकनाथ। ये कार्यकर्ता है, भगवान राम भक्त है। ये कैसा लग रहा है आप लोगों को? बहुत अच्छा लग रहा है, दिल खुश। जय श्री राम।